एक गांव में एक छोटा बच्चा रहता था जिसका नाम बबलू था। बबलू बहुत मासूम और शरारती था। एक दिन वह खेलते खेलते गांव के बाग में चला गया जहां रंग बिरंगे फूल खिले थे और तितलियां उड़ रही थीं। अचानक उसने देखा कि एक चिड़िया का बच्चा पेड़ से गिर गया है। बबलू ने उसे धीरे से उठाया और उसके घोंसले तक पहुंचा दिया। माँ चिड़िया खुशी से चहचहाने लगी। बबलू की नेकदिली देखकर सबने उसकी सराहना की। उस दिन बबलू ने सीखा कि दूसरों की मदद करना सबसे बड़ी नेकी है। अरे ये क्या, आपने अभी तक लाइक नहीं किया?